डॉक्टर मेरे बच्चे को बार बार कफ कोल्ड हो रहा है, क्या उसकी इम्यूनिटी कम है? ये क्वेश्चन भी मुझे बहुत कॉमनली पूछा गया है। इसी के बारे में आज मैं बात करूंगा। तो रिपीटेड कफ कोल्ड होने का रीज़न वायरल इन्फेक्शंस होते हैं। एटमॉस्फेयर में बहुत सारे वायरसेस है, लाखों करोड़ों वायरसेस है, लेकिन ये सभी वायरस के सामने वैक्सीन नहीं है। ये वायरस का इन्फेक्शन एक बार होता है, उसके सामने की एंटीबॉडीज बच्चे के बॉडी में बनती है और हो सकता है कि अगर वो वायरस म्यूटेट नहीं करे तो वो एंटीबॉडीज वो